नमस्कार दोस्तों, क्या होता अगर मैं देश का प्रधानमंत्री होता तो। ओह साई शुतुमुर्ग की सटकी बुद्धि के बाद सही बोफड़, ऐसा ख्याल अपने मन में लाना भी मत। हमारा देश आबाद होने से पहले ही बर्बाद हो जाएगा। तुम लोग को याद है ना, ये वही आदमी है जो पेपर लीक के टाइम बोल रहा था कि छोड़े से पढ़ाई वढ़ाई, मेरा कोर्स ले लो, यूट्यूबर बन जाना, हमारा देश तरक्की कर जाएगा। तुम्हें एक और बात याद होगी, इसने एक बार पास में बोल रखा है कि क्या हमें सच में जरूरत है डबल नंबर ऑफ हाईवेज की। तो उसी हिसाब से मोदी जी ने अभी तो नालंदा यूनिवर्सिटी का इनॉग्रेशन किया, तो क्या ये भी बोलेगा कि हमें सच में जरूरत है नालंदा यूनिवर्सिटी की। सच बताऊं तो इससे ज्यादा बावला कुत्ता मैंने आज तक नहीं देखा। तुमने देखा तो नीचे कमेंट्स बताओ।